ये हमारा चिकन रेडी है दोस्तों। साथ में है मेरा लस्सी का गिलास, प्याज और इधर है हमारा लेमन चिकन। आ जाओ दोस्तों, आप भी खाना खा लो। यम्मी यम्मी चिकन कितने आराम से टूट रहा है। और ये क्या मेरे मुंह में, बहुत यम बना है, बहुत ही यम्मी। और ये है लेमन।